नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आशा करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज मेरे पास आया है एक CRT टीवी जो कि डॉल्फिन नाम से है। फ्रेंड्स, तो आज हम इसमें देखेंगे कि इसमें क्या समस्या है और आप लोगों को पूरा बताएंगे कि समस्या आने पर कैसे इसका समाधान किया जाता है। तो फ्रेंड्स, बने रहिए हमारे वीडियो के साथ और वीडियो को लास्ट तक के वॉच कीजिए फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं इस टीवी को सबसे पहले पावर पर लगाकर आप लोगों को दिखाऊंगा कि इस पर समस्या क्या चीज़ का है। तो बने रहिए मेरे वीडियो के साथ फ्रेंड्स, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और एक लाइक कर लेना फ्रेंड्स, और अपने दोस्तों के पास शेयर करना। तो फ्रेंड्स, मैं इस टीवी के लीड को पावर पर लगाता हूं फ्रेंड्स। हम सीरीज पर इसको लगाकर देखेंगे कि इस पर फाइनली समस्या क्या चीज़ का है। तो आप लोगों को मैं अभी आप दिखाता हूं। तो मैं यहाँ पर लगाता हूं फ्रेंड्स। ये हमारा सीरीज वाला बल्ब है। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ इंडिकेटर यहाँ पर आ चुका है और ये हमारा टीवी ऑन नहीं हो रहा है फ्रेंड्स। और ये टीवी से अंदर से टिक टिक का आवाज़ आ रहा है फ्रेंड्स। तो अभी आप लोगों को मैं खोलकर दिखाता हूँ कि इस पर समस्या क्या चीज़ है। फ्रेंड्स, हमारा टीवी ऑन है, यहाँ पर इंडिकेटर जल रहा है, लेकिन हमारा टीवी पूरा डेड की कंडीशन में है फ्रेंड्स। कोई स्क्रीन नहीं आ रहा है और अंदर से टिक टिक की आवाज़ बस आ रहा है। तो मैं जल्दी से इसके सारे पेज को ओपन करके आप लोगों को दिखाता हूँ फ्रेंड्स। तो देख सकते हैं ये 14 इंच का एक CRT टीवी है। तो बने रहिए मेरे वीडियो के साथ फ्रेंड्स। तो ये देखिए फ्रेंड, हम टीवी के बैक कवर को खोल चुके हैं और आप टीवी के हालत को देख सकते हैं फ्रेंड्स, कितना बुरी तरह से यह अंदर धूल मिट्टी पड़ा हुआ है फ्रेंड्स। तो हमारे वीडियो के साथ बने रहिए, मैं ये सारी चीज़ को साफ करके आप लोगों को दिखाऊंगा। ये देख सकते हैं मेन कैपेसिटर भी फटा हुआ लग रहा है फ्रेंड्स। इस पर बहुत सारे समस्या होगा ऐसे मेरे को लग रहा है। तो मैं जल्दी से फटाफट इन सारे चीज़ का क्लियर करके आप लोगों को दिखाता हूं फ्रेंड्स। तो दोस्तों, मेरे चैनल पर जो भी भाई नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन को ऑन कर दें और इलेक्ट्रॉनिक्स काम सीखने के लिए हमारे वीडियो को फुल वॉच कीजिए फ्रेंड्स। तो गाइस, हम इस टीवी को अच्छे से साफ कर चुके हैं, जो कि इस प्रकार से अब दिख रहा है। देखिए पहले कितना धूल मिट्टी इसमें लगा हुआ था फ्रेंड्स। तो हम ये सारी चीज़ को अच्छे से क्लीन कर चुके हैं। तो दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ हम ऊपर से देख रहे हैं जो हमारा फिजिकल डैमेज है वो ये कैपेसिटर जो कि पूरा फटा हुआ है। और ये देखिए यहाँ पर एक मॉड्यूल लगा हुआ फ्रेंड। तो गाइस, ये मॉड्यूल हमारा ओके है फ्रेंड्स। तभी लाइट आ रहा था जो कि आपको पहले मैंने दिखाया था, इंडिकेटर जल रहा था, मतलब हमारा ये मॉड्यूल सही है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, आप मॉड्यूल के बारे में नहीं जानते, मॉड्यूल का कनेक्शन किस प्रकार से होते हैं, तो मैं उसका लिंक दे दूंगा दोस्तों। वहां से जाकर आप मॉड्यूल के बारे में जान सकते हैं, जानकारी ले सकते हैं कौन कौन से SMPS पर इसको लगाते हैं। तो बने रहिए मेरे वीडियो के साथ फ्रेंड्स, वीडियो को फुल वॉच कीजिए, तभी आप लोगों को समझ में आएगा। और अपने दोस्तों के पास ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो जो फिजिकली डैमेज दिख रहा है फ्रेंड्स, उसको हम जल्दी से चेंज करके आप लोगों को दिखाते हैं। फिर ये देख लीजिए फ्रेंड्स, ये कैपेसिटर को हम बोर्ड से निकाले हुए हैं, जो कि ये 400 वोल्ट 100 म्यूएफ का कैपेसिटर है। और यहाँ हम एक नया कैपेसिटर लिए हैं फ्रेंड्स। तो ये देख सकते हैं सेम वैल्यू का ये भी है फ्रेंड्स, 450 वोल्ट 100 म्यूएफ का कैपेसिटर। तो हम इसको यहाँ पर लगा देंगे। तो दोस्तों, कैपेसिटर को लगाना कैसे है तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। जो इसका ये पट्टी वाला भाग है, ये सफ़ेद वाला एरिया इसका नेगेटिव पॉइंट होता है। और इस नेगेटिव पॉइंट को कैपेसिटर के जो इस प्रकार से पट्टी होता है, इसमें भी आप देख लीजिए इस प्रकार के पट्टी उस साइड लगाना होता है फ्रेंड्स। इस प्रकार से इसको उल्टा नहीं लगा देना है। तो फ्रेंड्स, यही इलेक्ट्रॉनिक्स का थोड़ा थोड़ा ये सावधानियां हैं फ्रेंड्स। इन सावधानियों को ध्यान में रखते हुए हमें काम करना होता है। तो मैं फटाफट इसको सोल्डरिंग करके आगे आप लोगों को दिखाता हूँ कि आगे और क्या समस्या है फ्रेंड्स। तो दोस्तों, मैं कैपेसिटर को इस बोर्ड पर माउंट कर चुका हूं फ्रेंड्स। अब हम इसको पावर देकर देखेंगे कि हमारे CRT टीवी पर जो आवश्यक सप्लाई बनता है फ्रेंड्स, वो सारे चीज़ बन रहा है कि नहीं। तो देखिए, मल्टीमीटर को आप ध्यान से देखना। और मैं इसको पावर ऑन करता हूं और बारी बारी से इसके सभी आउटपुट वोल्ट चेक करके दिखाता हूं हमारा ये पावर सप्लाई सेक्शन ओके है कि नहीं। ये चीज़ की जानकारी अब हम आप लोगों को आपके सामने दिखाते हैं। तो मल्टीमीटर को 200 रेंज पर सेट करके हम बारी बारी से सभी वोल्ट चेक कराते हैं फ्रेंड्स। तो एक पॉइंट को देख सकते हैं फ्रेंड्स, हम मल्टीमीटर के जो काला वाले प्रॉब है उसको हम ये पिक्चर टिप के साथ ऐसे ग्राउंड कर दिए हैं। और हम अब इसको पावर देकर आप लोगों को दिखाते हैं। तो मैंने पावर ऑन किया फ्रेंड, और ये रहा। और आप मल्टीमीटर को ध्यान से देखें फ्रेंड।
तो सबसे पहले दोस्तों हमें 110 की सप्लाई चेक करना है। तो ये देख सकते हैं 107 वोल्ट हमारा ये ओके आ रहा है फ्रेंड्स। तो यहाँ इतना आना चाहिए। अब हम यहाँ देखेंगे 24 वोल्ट आना चाहिए, जो कि हमारे वर्टिकल की सप्लाई होता है, लेकिन यहाँ पर वर्टिकल पर किसी भी प्रकार की सप्लाई नहीं मिल रहा है फ्रेंड्स। तो हमारा ये ख़राबी हो सकता है फ्रेंड्स। ये देखिए, ये हमारा ड्राइवर वाला सप्लाई है फ्रेंड्स, जो कि मेमोरी आईसी और मेन आईसी के लिए जाता है। 9 वोल्ट की सप्लाई यहाँ 12 आना चाहिए फ्रेंड्स, लेकिन यहाँ पर 9 वोल्ट आ रहा है। और यहाँ देखेंगे तो ये देख सकते हैं साउंड सेक्शन की सप्लाई भी कम बन रहा है फ्रेंड्स। यहाँ 15-16 वोल्ट बनना चाहिए, लेकिन 13 वोल्ट बन रहा है। यहाँ 12 बनना चाहिए, लेकिन 9 वोल्ट बन रहा है। और यहाँ पर 24-25 वोल्ट बनना चाहिए, जहाँ पर किसी भी प्रकार से वोल्टेज नहीं बन रहा है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स ये खराबी हमारा वर्टिकल सेक्शन से भी हो सकता है फ्रेंड्स। हमारा वर्टिकल आईसी शॉर्ट होगा, इस वजह से ये सप्लाई को ड्रॉप कर रहा होगा। तो हम सबसे पहले वर्टिकल आईसी के ये इस पिन पर फ्रेंड ये देख सकते हैं यहाँ और यहाँ हमारा ये सप्लाई आता है फ्रेंड 24-25 वोल्ट की सप्लाई इस पिन और यहाँ दोनों पर आता है फ्रेंड। तो इस वाले आईसी को हम ओपन करके सप्लाई चेक कर देखेंगे फ्रेंड्स। उससे पहले जो ये डायोड सप्लाई दे रहा है फ्रेंड्स, उसको चेक कर लेंगे शॉर्ट है कि क्या। तो सबसे पहले मैं डायोड को चेक करके आप लोगों को दिखाता हूँ। फिर देखिए, हम डायोड को चेक कर दिखाते हैं। पावर को हमने पावर प्लग को हम निकाल दिया फ्रेंड्स। अब मल्टीमीटर को इस कंटिन्यूटी की पॉइंट पर रखकर हम आपको अभी सुनाते हैं। इसमें अगर शॉर्टिंग होगा तो बजर बजेगा फ्रेंड्स। तो बारी बारी से सभी डायोड को चेक करना है। तो ये देख सकते हैं मल्टीमीटर को, आप देखिए। तो मैं अभी चेक करके आप लोगों को बताता हूँ। तो दोस्तों, डायोड को चेक करने पर मुझे पता चल रहा है कि ये डायोड हमारा सही है फ्रेंड्स। कोई भी डायोड पर कंटिन्यूटी की आवाज़ सुनाई नहीं दे रहा है। एक तरफ से रीडिंग बताना चाहिए फ्रेंड्स। हमारे ये डायोड एक तरफ से रीडिंग देता है, जो कि 400 से 500 के आसपास रीडिंग होता है फ्रेंड्स। तो ये सही लग रहा है डायोड। तो दोस्तों, हमारा ये ख़राबी ये इस वर्टिकल आईसी से भी हो सकता है फ्रेंड्स, जो कि हमारे 78040 वाला वर्टिकल आईसी है। तो हम इसको ओपन करके देखेंगे कि हमारा सप्लाई यहाँ पर जो 24 वोल्ट बनना चाहिए था वो बन रहा है कि नहीं। तो जल्दी से मैं इस आईसी को ओपन करके आप लोगों को दिखाता हूँ फ्रेंड्स। इस पार से पलट कर भी दिखा देता हूँ कौन से आईसी को निकालना है। तो यहाँ पर लगा होता है फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं यहाँ 78040 वाला एक वर्टिकल आईसी लगा रहता है, जिसको हम ओपन करके दिखेंगे फ्रेंड्स। तो देख सकते हैं गाइस, हम वर्टिकल आईसी को इसके सप्लाई के पिन को ओपन कर चुके हैं, जो कि इस प्रकार से डिसोल्ड कर दिए हैं फ्रेंड्स। तो हम अब इसको पावर देकर देखेंगे कि इस पर हमारा 24 वोल्ट की सप्लाई बन रहा है कि नहीं। तो मैं अभी आप लोगों को दिखाता हूँ फ्रेंड्स। मोबाइल को अच्छे से सेट कर लेता हूँ। तो ये रहा हमारा वर्टिकल आईसी। इसके प्रिंट को सप्लाई के पॉइंट को ओपन कर चुके हैं फ्रेंड्स। अब हम इसको पावर देकर देखेंगे और सप्लाई आप लोगों को दिखाएंगे फ्रेंड्स कि हमारा सप्लाई यहाँ पर बना कि नहीं। तो देखिए आप मल्टीमीटर को यहाँ पर, और मैं अभी चेक करके आप लोगों को दिखाता हूँ फ्रेंड्स। तो बने रहिए मेरे वीडियो के साथ फ्रेंड्स, और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करना। तो इस प्रकार से मैं रख देता हूँ। थोड़ा हालांकि दिक्कत हो रहा है फ्रेंड्स, अच्छे से सेट नहीं हो पा रहा है। तो अभी दिखाता हूँ। ये देखिए 110 वोल्ट आ रहा है, और ये सप्लाई अभी भी 0 है फ्रेंड्स, जबकि हम वर्टिकल आईसी को निकाल चुके हैं। उसके बाद भी यहाँ किसी भी प्रकार से सप्लाई नहीं बन रहा है, और सभी बस 24 वोल्ट को छोड़कर सभी सप्लाई थोड़ा थोड़ा बन रहा है फ्रेंड्स। तो हम आगे अब इसमें देखेंगे कि क्या समस्या होता है। तो दोस्तों, जब हमारे इस प्रकार के समस्या आए तो सभी वोल्ट ओके बनता है, एक सब सप्लाई नहीं बनता है, तो हमारे न्यू टेक्नीशियन भाइयों का दिमाग फिर घूम जाता है फ्रेंड्स। तो मैं इसी चीज़ को अब आप लोगों को बताता हूँ। तो देखिए गाइस, मैं इस टीवी के वर्टिकल वाले सप्लाई को पूरा ओपन कर चुका हूँ फ्रेंड्स। ये देख सकते हैं वर्टिकल आईसी को मैं इसके सप्लाई के पिन को पूरा ड्राई सोल्ड कर दिया हूँ, उसके सोल्डरिंग को निकाल चुका हूँ। और ये देख सकते हैं यहाँ पर हमारा 24 वोल्ट आता है, और यहाँ पर एक मेन कैपेसिटर लगा हुआ है, और ये पिन यहाँ से यहाँ गया हुआ है फ्रेंड।
और यहाँ से एक जंपर है जंपर को मैं ओपन कर दिया हूँ। तो फ्रेंड्स अब हम इसको सप्लाई देकर देखेंगे कि अब तो मैं इसके सारे चीज़ को ओपन कर चुका हूँ फ्रेंड्स। इसके पूरे सप्लाई को कट कर दिया हूँ और ये डायोड भी हमारा ओके है। तो अब हम इसको सप्लाई देकर देखेंगे कि अब इसमें सप्लाई बन रहा है कि नहीं। तो मैं पावर को ऑन करता हूँ और आप लोगों को अभी मल्टीमीटर पर पूरा दिखाऊंगा फ्रेंड्स। तो ये मैंने पावर को ऑन कर दिया और आप मल्टीमीटर को देखें। सबसे पहले हम 110 वोल्ट को चेक करेंगे। तो ये देख सकते हैं यहाँ 107 वोल्ट आ रहा है जो कि सही है। और इस यहाँ पर देखेंगे वर्टिकल की, तो ये देख सकते हैं फ्रेंड्स वर्टिकल की सप्लाई 2 वोल्ट अभी बन रहा है। अभी कुछ हल्का फुल्का है, जबकि मैं सभी चीज़ को ओपन कर दिया हूँ। और यहाँ पर आप देख लीजिए ये हमारा मेन आईसी के लिए सप्लाई जाता है जो कि 12 वोल्ट है। ये थोड़ा सा ड्रॉप है। और ये वाला देखिए ये साउंड सेक्शन के लिए जाता है, ये वोल्ट 13 वोल्ट है, ये भी ड्रॉप है फ्रेंड्स। तो अब समस्या कहाँ पर है तो मैं अभी आप लोगों को दिखाऊंगा फ्रेंड्स। तो भाई जब इस प्रकार के सभी वोल्ट ओके बन रहा हो, 1 वोल्ट ओके नहीं बन रहा होता है, तो हमारे न्यू टेक्नीशियन भाइयों को ये दिक्कत हो जाता है फ्रेंड्स। तो हम अब अभी आप लोगों को चेक करके दिखाएंगे कि इस पर फाइनली समस्या क्या चीज़ का है। हमारा प्रॉब्लम ये ट्रांसफार्मर से आ रहा है फ्रेंड। तो ट्रांसफार्मर को किस प्रकार से चेक करना है तो मैं उसका आइडिया आप लोगों को दिखाता हूँ। तो दोस्तों ये ट्रांसफार्मर से ही हमारा ये वर्टिकल के लिए सप्लाई नहीं बन रहा है। इसका ये अंदर का कॉइल कुछ ओपन हो गया होगा, इसके कारण से ये नहीं बन रहा है। तो अभी मैं दिखाता हूँ। मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी के पॉइंट पर सेट कर दिया हूँ और एक पिन को हम ग्राउंड करके यहाँ एक ग्राउंड करके फ्रेंड्स यहाँ देख सकते हैं ये मल्टीमीटर के काला वाले वायर को यहाँ ग्राउंड करके बारी बारी से ये सारे चीज़ को चेक करेंगे। तो अभी मैं चेक करके दिखाता हूँ फ्रेंड्स। तो ये देख सकते हैं बजर की आवाज़ बज रहा है जो कि हमारा 110 की सप्लाई है फ्रेंड्स। तो इसी प्रकार से सभी पॉइंटों पर ये कंटिन्यूटी सुनाई देना चाहिए। तो अब हम वर्टिकल के देखेंगे। तो ये देखिए वर्टिकल के लाइन को मैं टच करता हूँ फ्रेंड्स। तो ये देख सकते हैं वर्टिकल के लाइन को मैं टच किया हूँ तो यहाँ किसी भी प्रकार के कंटिन्यूटी नहीं आ रहा है, जबकि यहाँ 110 वोल्ट पर आ रहा है। और ये जो ड्राइव वाला सप्लाई निकलता है ट्रांसफार्मर के, तो यहाँ भी सुनाई दे रहा है। ये देख सकते हैं, ये देखिए मैं ट्रांसफार्मर के दूसरे वाले पॉइंट पर टच किया हूँ तो यहाँ भी आवाज़ सुनाई दे रहा है, बीप की आवाज़। और यहाँ भी सुनाई दे रहा है और यहाँ भी, और यहाँ पर लेकिन सुनाई नहीं दे रहा फ्रेंड्स, जो कि हमारे वर्टिकल के लिए है। तो फ्रेंड्स ये समस्या हमारे ट्रांसफार्मर से है। ट्रांसफार्मर के अंदर का कॉइल ओपन है फ्रेंड्स। तो हम इस ट्रांसफार्मर को ओपन करेंगे और सोल्ड करके देखेंगे कि फाइनली समस्या क्या है फ्रेंड्स। तो मैं जल्दी से ट्रांसफार्मर को खोलकर आप लोगों को दिखाता हूँ फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स ट्रांसफार्मर को मैं ओपन कर चुका हूँ। ये हमारा चौपा ट्रांसफार्मर जो कि एसएमपीएस पावर सप्लाई पर लगा होता है फ्रेंड्स। ये देख सकते हैं यहाँ पर लगा होता है। तो फ्रेंड्स हम चॉपर ट्रांसफार्मर को यहाँ से ओपन कर चुके हैं। ये रहा हमारा चॉपर ट्रांसफार्मर। अब हम इसको देखेंगे फ्रेंड्स कि हमारा कौन सा पिन ओपन है। तो फ्रेंड्स इस पर ये 4 नंबर पिन ओपन था फ्रेंड्स। ये देख सकते हैं 1 2 3 4। तो 4 नंबर पिन हमारे वर्टिकल के सप्लाई के लिए जाता है। तो चॉपर ट्रांसफार्मर को इस प्रकार से रख कर देखिए 1 2 3 4। तो ये वाला पॉइंट है फ्रेंड्स। तो ये देखिए चॉपर ट्रांसफार्मर इसका 4 नंबर पिन यहाँ है। तो यहाँ देख सकते हैं फ्रेंड्स हमारा किसी भी प्रकार से वायर नहीं जुड़ा है, यहाँ टूट चुका है फ्रेंड्स, जो कि एल्युमिनियम का वायर है। तो जंग लग कर ये टूट गया है। तो हम इसको बनाएंगे फ्रेंड्स। तो अभी आप लोगों को मैं कंप्लीट करके दिखाता हूँ। मैं इसको आप लोगों को चेक करके मल्टीमीटर से भी दिखाता हूँ फ्रेंड्स कि हमारा ये कंटिन्यूटी यहाँ पर नहीं आ रहा है। तो ये रहा हमारा मल्टीमीटर। हम इसको बाज़ार के रेंज पर सेट कर चुके हैं और हम अभी आपको दिखाते हैं फ्रेंड्स। तो ये देखिए मैं चॉपर ट्रांसफार्मर को अभी आप लोगों को चेक करके दिखाता हूँ। तो मल्टीमीटर को सबसे पहले हमें कंटिन्यूटी के पॉइंट पर रखना है फ्रेंड्स। तो कंटिन्यूटी के पॉइंट पर रख चुका हूँ। ये हमारा ग्राउंड का पिन है फ्रेंड्स, ये ग्राउंड है और ये 110 वोल्ट की है। 110 वोल्ट का सप्लाई यहाँ से निकलता है। तो ये वायर सुनाई दे रहा है फ्रेंड्स, जो कि हमारा 110 की सप्लाई के लिए है। और ये पिन ओपन है फ्रेंड्स। ये वर्टिकल की सप्लाई निकलता है यहाँ से 24-25 वोल्ट। तो ये देख सकते हैं यहाँ किसी भी प्रकार से कंटिन्यूटी नहीं आ रहा है। और यहाँ आ रहा है जो कि हमारे मेमोरी आईसी और मेन आईसी को सप्लाई देता है। तो इसी प्रकार से ये सारे पिनों पर हमें कंटिन्यूटी का आवाज़ सुनाई देना चाहिए फ्रेंड्स। तो यहाँ पर नहीं दे रहा है। तो ये देख सकते हैं
यहाँ वायर टूटा हुआ है, तो हम इसको जोड़कर कंप्लीट करके आप लोगों को दिखाते हैं फिर फ्रेंड्स। तो मुझे इस ट्रांसफार्मर को ओपन करना है, उसके बाद यहाँ से वायर निकाल कर यहाँ कनेक्ट करना है फ्रेंड्स। तो दोस्तों, हम इस प्रकार से अपने चैनल पर आप लोगों को हर प्रकार के फॉल्ट को स्टेप बाय स्टेप और आपके सामने उसको रियल दिखाते हैं फ्रेंड्स। तो हमारा मकसद है आप लोगों को काम सिखाना। हम किसी भी प्रकार से फेक वीडियो नहीं बनाते फ्रेंड्स। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक कर सकते हैं और हमारे चैनल के साथ बने रहिए फ्रेंड। आप हमारे चैनल के माध्यम से इलेक्ट्रॉनिक्स के एक्सपर्ट बन सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, हम ट्रांसफार्मर को बना चुके हैं। इसका रिपेयरिंग, जो इसका वायर टूट गया था उसको हम आप जोड़ चुके हैं फ्रेंड्स। तो आप देखिए, मैं इसको आप लोगों के सामने कंटिन्यूटी चेक करा कर दिखाता हूँ। तो ये हमारा मल्टीमीटर, इसको बाजार के रेंज पर सेट किया। और ये देखिए, ये पिन ट्रांसफार्मर के ये वाला पिन इसका ग्राउंड का पिन है और ये सारे पिन के साथ इसका कंटिन्यूटी बताना चाहिए फ्रेंड। तो इन सारे पिन के साथ कंटिन्यूटी चेक करेंगे तो हम सबसे पहले 110 वोल्ट वाले सप्लाई निकलता है, उस वाले पिन को टेस्ट करते हैं। तो ये देख सकते हैं बजर की आवाज़ आपको सुनाई दे रहा होगा, तो यह ओके है फ्रेंड्स। तो और यहाँ पर हमारा कंटिन्यूटी नहीं दे रहा था, इस वाले प्रिंट को हम इस वाले पॉइंट को जोड़े हैं। तो ये देखिए, यहाँ भी बता रहा है। तो ये देखिए, इस प्रकार से ये यहाँ पर नहीं बता रहा था, जो कि अभी बता रहा है। तो ये चीज़ हमारा ओके हो गया फ्रेंड। अब हम इस ट्रांसफार्मर को इस बोर्ड पर लगाकर आप लोगों को दिखाएंगे। देखिए, यहाँ पर हमने ज्वाइंट किया है यहाँ फ्रेंड्स। तो यहीं से हमारा वोल्टेज नहीं बन रहा था, तो अब हमारा प्रॉपर काम करेगा। तो मैं इसको अब CRT TV के बोर्ड पर लगाकर आप लोगों को वोल्टेज चेक करके टीवी पर और क्या समस्या है उसको देखेंगे फ्रेंड्स। ये हमारा ट्रांसफार्मर है जिसको हमने अभी बनाया था। तो देखिए मल्टीमीटर की ओर, तो ये देखिए 110 वोल्ट यहाँ, ये देख सकते हैं 111 वोल्ट यहाँ बन रहा है फ्रेंड। और यहाँ जो कि वोल्ट नहीं बन रहा था यहाँ पर, तो ये देखिए यहाँ पर 26 वोल्ट भी आ गया फ्रेंड्स। तो यहाँ पहले 0 वोल्ट बन रहा था फ्रेंड्स, 1 वोल्ट के आसपास। तो ये प्रॉपर बनने लगा और यहाँ देख लेते हैं। तो यहाँ भी देखिए 9 वोल्ट बन रहा है, जो कि हमारा ओके है फ्रेंड्स। तो हमारा ये टीवी ओके हो गया ऐसे मेरे को लग रहा है। हम ये इस वर्टिकल IC को सोल्डरिंग करेंगे और यहाँ पर जो ओपन किए थे उसको सोल्डरिंग करके आप लोगों को कंप्लीट करके दिखाते हैं। तो ये अभी फ़िलहाल में सारे वोल्टेज बन रहा है फ्रेंड। देखिए, यहाँ पर नहीं बन रहा था, तो भी यहाँ नहीं बन रहा था, वो बन गया। तो देखिए फ्रेंड्स, इस प्रकार से स्टेप बाय स्टेप आपको सभी चीज़ को देखना पड़ता है। हालांकि दोस्तों, मैं इसे 10 मिनट में भी ठीक कर सकता था, लेकिन बात यह है कि आप लोगों को हमें काम सिखाना है, इसी कारण से हम आराम से अभी सभी चीज़ को दिखा रहे हैं आप लोगों को। तो हम अब इसको कंप्लीट सोल्डरिंग करके आप लोगों को दिखाते हैं। देखिए, ये हमारा सीरीज लाइट है, यहाँ पर हमारा सीरीज का कनेक्शन। तो यहाँ पर हम इसको पावर देंगे, तो ये देखिए ऑन करता हूँ और ये देखिए हमारा टीवी ऑन हो गया है फ्रेंड। ये स्विचिंग का आवाज़ आ रहा है सामने, अभी थोड़ा देर पर रास्टर आ जाएगा। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, कितना बढ़िया हमारा टीवी यहाँ पर डॉल्फिन लिखा कर आ गया है फ्रेंड्स। तो इस प्रकार से स्टेप बाय स्टेप रिपेयरिंग किया जाता है फ्रेंड्स। आप टीवी को देख लीजिए, यहाँ देखिए हमारा टीवी ऑन हो गया है। तो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा कमेंट कर ज़रूर बताना, और वीडियो पर फुल देखने के लिए, वीडियो पर पूरा बने रहने के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स। तो इस प्रकार से स्टेप बाय स्टेप किसी भी टीवी का रिपेयरिंग किया जाता है। तो हमारे चैनल के इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिए फ्रेंड्स। तो धन्यवाद दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अब हम इसको कंप्लीट पैक करके आप लोगों को चला कर दिखाएंगे फ्रेंड्स। दोस्तों, हम सारे चीज़ की कनेक्शन कर चुके हैं। हम अब इस टीवी को पावर देंगे और ऑडियो वीडियो सिग्नल को लगाकर देखेंगे, और उसके बाद हम इसको आप लोगों को टेस्ट करके दिखाएंगे कि ये किस प्रकार से चल रहा है फ्रेंड्स। तो मैं रिसीवर को चालू कर दिया हूँ, ये वीडियो का सिग्नल भी दे दिया हूँ फ्रेंड्स। अब हम इसको पावर पर लगाकर आप लोगों को दिखाते हैं फिर। ये देखिए, मैंने किया पावर ऑन। अब हमारा टीवी कुछ देर पर ऑन हो जाएगा, ये देख सकते हैं ये ऑन हो गया। अब हमारा टीवी देखिए। तो फ्रेंड्स, इसको हम AV पर करते हैं फ्रेंड्स। तो
तो ये देख सकते हैं फ्रेंड, हम वीडियो सिग्नल दे दिए हैं। ये लीड को मैं इस टीवी पर लगा दिया था, जो कि गलती हो गया था फ्रेंड्स। तो अब हम सही साट लगा चुके हैं रिसीवर पर। तो ये देखिए इसका चित्र दिख रहा है फ्रेंड्स। ये टीवी हमारा ओके हो चुका है। अब हम इसे पैक करके ग्राहक को दे देंगे फ्रेंड्स। यहाँ कुछ मैग्नेट आ चुका है जिसे हम चुंबक से निकाल लेंगे फ्रेंड्स। तो दोस्तों, ये वाला जानकारी आपको कैसा लगा कमेंट कर ज़रूर बताना, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना फ्रेंड्स। आज के लिए इतना ही। जय हिंद दोस्तों।